Good morning, students. I am Ashutosh, and you are welcome to my online English classes. बच्चों, आज हम LSRWF इंग्लिश के पार्ट 31 में हैं और आज जानेंगे साउंड ऑफ AMP. साउंड ऑफ AMP that is pronunciated as AMP, जिसका उच्चारण होता है एम्प की तरह। तो चलिए AMP लगे हुए जानते हैं राइमिंग वर्ड्स और उनके मीनिंग्स, कैसे इनको उच्चारण करते हैं। ओके, तो चलिए सीखते हैं। ये पहला है LAMP, इसको पढ़ेंगे लैंप। ओके, लैंप लिखें इस तरह या फिर इस तरह, ठीक है। लैंप, लैंप मीन्स बत्ती, लैंप मीन्स दीपक, ठीक है, जो भी आप बोल सकते हैं। लैंप मीन्स बत्ती, लैंप मीन्स दीपक, कुछ भी चलेगा। आगे है STAMP, दैट इज स्टैम्प। स्टैम्प, स्टैम्प मीन्स टिकट। आपने सुना होगा, कभी गए होंगे पोस्ट ऑफिस तो आपने खरीदा होगा स्टैम्प, है ना। बहुत सारे बच्चे जो बड़े हो जाते हैं, कंपटीशन की तैयारी करते हैं, उन्हें भी ज़रूरत पड़ती है स्टैम्प की। कोई लेटर भेजना हो तो भी स्टैम्प की ज़रूरत पड़ती है। ओके, तो आगे है CAMP, इसको पढ़ेंगे कैंप। कैंप मीन्स शिविर। जब इलेक्शन होता है तो पुलिस आती है, आर्मी आती है और अपना कैंप लगाती है, शिविर लगाती है। तो दरअसल कैंप बोलते हैं। कुछ लोग जब आते हैं कुछ दिन के लिए रहने के लिए, तो वो कैंप होता है, उसको शिविर बोलते हैं। ओके, उसके बाद है CLAMP, इसको पढ़ेंगे क्लैंप। क्लैंप मीन्स दबाना, हाँ, या फिर दबाने वाली चीज़। जैसे आप घर में जो डोर्स होते हैं, दरवाजे होते हैं, या फिर विंडोज़ होती हैं, खिड़कियाँ होती हैं, वो टिकी किस पर होती है? एक चौखट होती है। चौखट और उस दरवाजे का जो पल्ला होता है वो किस चीज़ से अटैच होता है? दैट इज़ क्लैंप, क्योंकि उसी ने दोनों को दबा करके रखा है, चौखट और दरवाजे को, या चौखट और खिड़की को, तो उसको क्लैंप बोलते हैं। तो कोई क्लैंप मतलब अटकाना, दबाना होता है। कागज़ वगैरह, कई सारे कागज़ के पन्ने हैं, है ना, और उसको हम लोग पेन से या फिर कोई चीज़ से उसको क्लैंप कर देते हैं, दबाते हैं, तो वो होती है क्लैंप। आगे है आपका DAMP, इसको पढ़ेंगे डैम्प। आप सब में देख रहे होंगे, एम्प एम्प की आवाज़ आ रही है। लैंप, ल के साथ एम्प, स्टैम्प, कैंप, क्लैंप, डैम्प। डैम्प मीन्स होता है मॉइस्चर, मतलब नमी। जहाँ पे ये समझ लें आपकी सूखा जो होता है, सूखा का, ड्राई का ठीक उल्टा होता है डैम्प। तो डैम्प मीन्स नम हो गया या नमी। आगे है आपका रैंप। रैंप, हर स्कूल में रैंप होती है। मतलब जो बच्चे CWSN होते हैं, मतलब चाइल्ड या चिल्ड्रेन विथ स्पेशल नीड्स, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, पैर से जिनको दिक्कत है, तो उन लोगों के लिए चढ़ने के लिए रैंप लगी होती है, जिसको ढलान बोलते हैं या ढाल बोलते हैं, ताकि उनकी गाड़ी, पहिए वाली साइकिल जो है आसानी से चढ़ सके, उतर सके। तो चलते हैं आगे। CHAMP, इसको पढ़ेंगे चैम्प।
चैंप से ही बना है चैंपियन, है ना। तो चैंप मीन्स विजेता, जो लोग जीत जाते हैं उनको बोलते हैं चैंप, लिटिल चैंप, आपने सुना होगा। आगे है स्कैम्प्स, SCAMP, इसको पढ़ेंगे स्कैम्प। स्कैम्प मीन्स जो होते हैं कामचोर, काम से भागते हैं, काम करना नहीं चाहते हैं और उल्टे पैसे जो है वो लेना चाहते हैं बिना काम किए, ऐसे लोगों को स्कैम्प बोला जा सकता है कि वे कामचोर हैं। ठीक है, तो बच्चों आपने आज सीखा AMP, जिसका उच्चारण होता है एम्प की तरह, और उस एम्प लगे हुए शब्द और उनके मीनिंग्स। तो आज आपने सीख लिया AMP लगे हुए शब्दों का कैसा होता है उच्चारण। तो आज के लिए बस इतना ही बच्चों, मिलते हैं अगली कक्षा के अगली वीडियो में कुछ नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।